आप घुमाओगे ये पीछे खींचा, अब ये प्रोसेसर निकल आएगा। वीडियो बनाने चमक रहा है, चमक कितना अलग अलग है, सबका अलग अलग प्रोसेसर। सोने जैसा है, चमक कितना बढ़िया रहा है। सोने का होता है गोल्ड प्लेटिंग। ये इसका प्रोसेसर है। सर जी उसमें लग जाएगा डेस्कटॉप में, कितना लग सोने का रहता है, नहीं सोने का गोल्ड प्लेटिंग रहती है। मतलब इसको केवल पीछे सिस्टम वही है, आगे पीछे बढ़ाने वाला, परंतु टेक्नोलॉजी चेंज कर रहा है। अब आप सोचो कि ये पूरा मिलता होगा, फैन अगर चेंज करना है तो पूरा नहीं मिलता ना, सिर्फ खाली फैन मिलता, वो भी बता रहे कितना हिस्सा मिलता है। और पुर्जा तो बोलने वाला है, बहुत जाम है इसमें। ये लैपटॉप खोल के गोलम भर के लाएंगे। सिर्फ इतना सा चीज आपका जो है 650-600 रुपए का मिलता है। 650 प्लास्टिक का पंखा पंखा लगा के भी देते हैं, जितने का भी लगा के देते हैं। मतलब करीब 650 का लोकल पंखा आ जाता है। ये देखो कितना डस्ट है इसके अंदर। इसी में जमा हुआ देखिए। अब उसमें स्क्रीन पे हाथ नहीं लगा देना। ना स्क्रीन में नहीं सर, इसकी बात कर रहे हैं। क्या ये देखो डस्ट। और ऊपर से ब्रश ले आओ, ब्रश ले आओ सर जी। एक लैपटॉप को साफ कर दीजिएगा। मदरबोर्ड भी उसी ब्रश से साफ होगा। ये बैटरी के लिए है। एक मिनट में खाली रैम लगा के लाइए। कट्टा जैसा है ये देखो। 315 तो इसमें नॉर्थ ईस्ट साउथ ईस्ट कहाँ है? नॉर्थ ईस्ट देखिए नहीं होता, नॉर्थ ईस्ट साउथ ईस्ट पढ़ोगे उसमें तो ऐसे नहीं टीचर पास कर तो जाएगा, उतारने में दिक्कत आएगी। जी हम ब्रूस लेके आऊँगा अपने घर से कल हम लोग 4 दिन बाद मंजन वाला वही ब्रूस से साफ करने वाला। तो 4 दिन बाद क्या करेंगे? और भी के लेके आना, हम लोग और सीखेंगे ना लैपटॉप खोलना। इसकी का एचपी का ब्रूस बनना चाहिए। एचपी की सर जी एचपी की ब्रूस नहीं आती क्या साफ करने के लिए? मगर लोअर तो बड़ी वाली ब्रूस ले आना, मान लगा देना चाहिए। जादू वाला कीला है, ऊपर से उतरते ही तुम आते नहीं रहे क्या करते? फैन कहाँ लगेगा? ठीक पट्टा का जैसे निकाला था वैसे आपने डिस्प्ले चढ़े नहीं आए इधर आओ यार देख हाल होगा। सर यहाँ स्पीकर चिपका उसी के नीचे लॉक रहता है क्या? आप ज़्यादा रुक जाते हैं कौन सा? यहाँ नहीं है, चार्जर नहीं है भाई यहाँ।
होगा ना। चार का कौन सा लैपटॉप का? मतलब थोड़ी देर ये इसका था डीवीडी राइटर बोलते थे फ्रेंड्स, डीवीडी राइटर। इसका सर ड्यूट प्राइस कितने का पड़ता है? हाँ, ये तुम्हें ये आपने कौन कहाँ से पावर लगा दिया। नहीं, यार खाली नहीं है। 500 रुपये बताया सर। अब आपको अगर चेक करना है आपके सारे कनेक्शन लगे कि नहीं लगे हैं, आप क्या करो रैम ला लो। रैम और चार्जर लगा इसको चार्जर। अब ये चार्जर का इसका चार्ज होगा सर जी अभी भी। यहाँ लगेगा यार। नहीं, इसमें एक ही लगता है अंदर से, बाकी से बाहर कस के जो पेट लग जाएगा। इसके ऊपर स्क्रू किसने रखा? ये आफ्ताब लगेगा। मैंने इसके ऊपर जबरदस्ती। आपने देख लिया। तब कर अगर एक भी स्क्रू अंदर रह गया या कुछ हो गया तो शॉर्ट कर जाएगा मदरबोर्ड। हाँ सर ये पावर की बटन रहती है, उसका कनेक्शन है। फैन को पावर दिया तो लगा के दिया तो उसका कनेक्शन। अभी कौन लगा है? ये चालू हो जाएगा। बैटरी वैटरी कुछ नहीं है उसमें। नहीं हटो यार, नहीं थोड़ा सा चल रहा है। हवा आने लगी, साउंड आने लगी, डिस्प्ले ये आपके क्या है? टच पैड का कनेक्शन आप लगा रहे हैं। तो जिन्हें वो आराम से लगाना हो तो भेज देना यार उसमें। हाँ ग्रुप में भेज दूंगा यार, इसलिए तो है। यूट्यूब में कोई अपलोड नहीं करेगा। हाँ यूट्यूब में कोई अपलोड नहीं करेगा। यूट्यूब में नहीं भेजेंगे। ग्रुप की बात कर रहे हैं, ग्रुप में। यूट्यूब में तो वैसे पड़ेगा, लेकिन इसलिए कह रहा हूँ यूट्यूब में कोई नहीं अपलोड करेगा। ये तो अपने लिए है, जैसे कभी खोल रहे हो, करते हैं जैसे खुद अपना खोल रहे हो तो देख सके कि कहाँ पे कौन सा लॉक है। सब बैठ जाएगा। इसको हम बंद कर दो। सर आधा आगे करते हैं, आधा पीछे का, ऐसा क्यों रहता है? बराबर करना पड़ेगा। बना यार। अब आप क्या करोगे? अब आप सारे स्क्रू लगा सर जैसे कंपनी में जाएंगे, कंपनी ट्रेनिंग करवाएगी ना पहले लैपटॉप हाँ ट्रेनिंग देगी लैपटॉप को ऐसे खोलना। बनाने को दे देंगे। वो तो है ही है, कस्टमर घर आएगा। आगे चले उसका सीखा ना साका ऐसे ही आगे रवि का है। स्क्रैचेस नहीं पड़ने चाहिए ना। स्केचेस पढ़ते कहाँ रहते? जहाँ ये मतलब अब जैसे अभी लोग उसको लॉक ओपन किए थे, स्क्रू अगर स्लिप कर गया होता है स्क्रू ड्राइवर, हाँ। कैबिनेट में स्क्रैच आ जाते कि नहीं आ जाते? जी आ जाती। भगवान खत्म इनको पुरानी बना है। करे। जो सुन रहे हैं वही समझेंगे। एक बात बताऊं, दोनों लड़कियां बहुत बात करती हैं, बहुत नहीं आती। तो तुम 5 बना लो। होएगा वो पाए जाके 10 पाएगा। बाद में ये लोग बदनाम करेंगे पीपीएम के बर्बाद है। और नहीं है, इसी में साले बदनाम करते हैं। इसी तरह के लोग इंस्टीट्यूट को बर्बाद करते हैं। हम लोग बात करें सही से यार। अब वो आ जाएंगे तो 4 ठा जाते हैं जगह। 4 तो होते हैं।
किसी भी जगह जा साले 4 ले जाते हैं। एक ही काफी है। एक को 4 बना दे, फिर 4 को पूरे बना दे। भैया तुम कहाँ लगा रहे हो यार, बिल्कुल अच्छी नहीं रहता है। अपवाद बनाना है। स्पेशल नोट नंबर 1। पर कुछ सॉफ्टवेयर ऐसे होते हैं जो वायरस को भी भगा देते हैं। अच्छा खासा सीट लड़का राहुल यार वहाँ पर बात हो गई। संगत बेटा बहुत बुरी होती है। एक अच्छी अपनी ये सर की चेयर को पकड़े हुए ध्यान रखना। संगत पूरी की वीर बज नहीं दे संगत ऐसी चीजें अच्छा भी बना सकती है, बुरा भी बना सकती है। सही ग्राफिक कार्ड था ये। बुरा ना बन पाओ सारे ग्राफिक कार्ड है ना। जैसे ग्राफिक कार्ड में पता है वाईफाई। अच्छा वाईफाई डिवाइस है। ये मेरा नाम निशान कई लड़के हैं रहता है ना ग्राफिक कार्ड। संगत वाईफाई का संगत वाईफाई डिवाइस। वो है ग्राफिक कार्ड हाँ लिया संगत ना चार्ट निकाल कर दिखा देना पड़ रहा है। वैसे अपना ऐसे ही लगा। सीधा कीजिए। अगर नेटवर्क कम आ रहा है तो फिर बदल देना।